अगर आप लगातार खांस खांस कर थक गए हैं तो ये आसान विंटर हैक्स अपनाएं। आराम बस कुछ ही कदम दूर है। सबसे पहले गर्म पानी बार बार पिए। ये आपके गले को आराम देता है और आपको हाइड्रेटेड रखता है। अगला, थोड़ी सी अदरक के साथ शहद ट्राई करें, तुरंत आराम मिलेगा। स्टीम इनहेलेशन भी कमाल का काम करता है। बस एक तौलिया और गर्म पानी। आखिरी टिप, ठंडी धूल भरी जगहों से बचें और अपने कमरे को नम रखें। ये क्विक हैक्स ट्राई करें और विंटर कफ को अलविदा कहें। हेल्दी रहें और आसानी से सांस लें।